दोस्तों तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Redmi 14C स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर ऊपर में मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर SIM1 और SIM2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है उसे सेलेक्ट करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन हो सकता है तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ़ करिए। ऑफ़ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे ये सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट आपने जो ऑफ़ किया है उसे ऑन करिए। ऑन करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद कॉल लगाने पर आवाज़ जाने लगेगी।